स्ट्रेटनर, हेयर ड्रायर, हेयर रोलर, इन सबको डिच कराओ और 1 स्टेप का ये हॉट एयर ब्रश ले लो। ये कमाल की चीज है। जिस दिन से मैंने ये लिया उस दिन के बाद से मैंने स्ट्रेटनर तक यूज नहीं किया है। ये ऑल इन वन वाला काम करेगा, आपके गीले बालों को ड्राई भी करेगा क्योंकि ये हेयर ड्रायर है। इसके जो बीच वाला पार्ट है ना, वहां से हवा निकलती है तो ब्रिस्टल्स में गरम गरम हवा आती है। इसके अलावा आपके बालों को स्ट्रेट भी करेगा, आपके बालों को रोल वेव भी करेगा, ब्लो आउट भी करेगा। तो यस यार, बेहतरीन चीज है। मतलब आपको इस 1 मिनट में पता लग गया होगा कि मैं कितनी ज्यादा इससे खुश हूँ इस प्रोडक्ट से। मतलब अगर मुझे ये पहले मिल गया होता ना, मैं स्ट्रेटनर ना लेती शायद, क्योंकि ये काफी अच्छा काम कर रहा है। तो यस, फुल ऑन रिकमेंडेड है। इसका लिंक मैंने ऐड कर दिया है।